एक गांव था जहां महीनों से बारिश नहीं हुई। जमीन फट गई थी और उम्मीदें भी। थक हार कर उसने पास बैठे एक कबूतर को मार दिया, गुस्से में, बेबसी में। लेकिन जहां वो कबूतर गिरा वहां मिट्टी फटने लगी और एक बीज उगाया। वो कोई आम पेड़ नहीं था, वो पानी का पेड़ था। हर दिन उसकी शाखों से पानी गिरता रहा। जमीन फिर से मुस्कुराई, पर किसान की आंखें भीग गईं। पेड़ की ओर कैमरा धीरे धीरे जूम करता है। एक कबूतर की आकृति शाखा पर दिखती है। कभी कभी जिनसे हम उम्मीद छोड़ देते हैं वही हमें जिंदा रखते हैं। अरे, क्या आपने सब्सक्राइब नहीं किया?